हेलो फ्रेंड्स, दिस इज मी डायरेक्शन श्रेया एंड वेलकम बैक टू ईट राइट डाइट। आज का जो वीडियो है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज के वीडियो में मैं एक सीक्रेट रेसिपी रिवील करने वाली हूँ कफ एंड कोल्ड के बारे में। सो ये जो रेसिपी है, ये रेसिपी आपने पहले भी मेरे वीडियो में देखा होगा, टर्मरिक जिंजर टी। लेकिन इस वीडियो में हम लोग शुगर को रिप्लेस कर रहे हैं हनी के साथ। तो ये एक मैजिक रेसिपी है और जैसे कि आजकल आप देखते हैं कि मौसम बदल रहा है और घर में सबको कोल्ड, कफ, फ्लू ये सब चीज़ें चल रही हैं और डेफिनेटली अगर घर में ये सब चीज़ें आ जाती हैं तो आप भी उस जोन में आ जाते हो, उस बीमारी के जोन में आ जाते हो। सो आज की जो हमारी रेसिपी है वो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। हमने हनी को यूज़ किया है, टर्मरिक जिंजर को यूज़ किया है। तो जब आप ये रेसिपी को यूज़ करेंगे तो आपकी इम्यूनिटी बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएगी। सो लेट्स जस्ट गेट स्टार्टेड। सो आप पेपर पेन ले लीजिए और इंग्रेडिएंट्स जो इसमें डालने हैं वो आप लिख लीजिए। तो हम स्टार्ट करते हैं। पहले आपको क्या चाहिए? आपको चाहिए 2 कप पानी, 2 कप्स वाटर, 50 ml हनी, हाफ टी स्पून चॉप्ड फ्रेश जिंजर, अदरक, क्योंकि अभी के सीज़न में आपको अदरक फ्रेश मिलता है और फ्रेश टर्मरिक मिलती है। बट इन केस अगर आपके पास फ्रेश टर्मरिक नहीं होगी तो आप टर्मरिक पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन मैं प्रेफर करती हूँ नेचुरल चीज़ें और हम लोग इसीलिए एक कच्चा अदरक लेंगे और कच्ची हल्दी लेंगे। हाफ टी स्पून हम लोग इसको ग्रेट करके ले सकते हैं। अब बारी आती है हमारे मसालों की। तो मेरे पर्सनल जो फेवरेट मसाले हैं जिनकी खुशबू बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है और मेरा मन करता है काश हम इसका परफ्यूम बना पाएँ। सो हाफ टी स्पून आपको लेना है ग्राउंड सिनेमन, जिसको हम कहते हैं दालचीनी, और हाफ टी स्पून ही आप लेंगे नटमेग, जिसको हम कहते हैं जायफल। उसके अलावा आप लेंगे काली मिर्ची। काली मिर्ची बहुत कई लोग नहीं पसंद करते हैं, ये ऑप्शनल है। अगर आप डालेंगे तो डेफिनेटली आपके सोर थ्रोट के लिए अच्छा है, पर इनकेस आप नहीं डालना चाहते हैं यू कैन जस्ट अवॉइड इट। सो इसके बाद आप लेंगे कलौंजी, जिसको हम ब्लैक सीड्स भी कहते हैं। तो हाफ टी स्पून आपको कलौंजी, सिनेमन पाउडर, जायफल ये आपको लेना है। ब्लैक पेपर भी आप इसमें डाल सकते हैं। अब इसको बनाना कैसे है? आप एक पानी बॉईल कर लीजिए। अगर आप कहीं ट्रैवल करते हैं या आप घर पर नहीं हैं तो भी ये बनाना बहुत आसान है। आप केटल, जैसे होटल्स में केटल होती है या आपको गर्म पानी तो हर जगह मिल ही जाता है, तो आपने क्या करना है, पानी को बॉईल करना है एक सॉस पैन में या केटल में, और उसमें जो आपके प्रोडक्ट्स हैं जैसे कि आपका टर्मरिक, जिंजर, इनको आप बॉईल करेंगे। जब बॉईल हो जाएगा टर्मरिक और जिंजर तो आपने एक ग्लास में सिनेमन पाउडर, जायफल, काली मिर्ची, कलौंजी ये डालना है। अब इसके बाद आपको क्या डालना है, क्योंकि इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा आपको शायद फ्रेंडली ना लगे क्योंकि बहुत एस्ट्रिंजेंट फ्लेवर आएगा, तो आप इसमें टेस्ट के लिए हनी डालेंगे। क्योंकि हनी में, जैसे मैंने आपको बताया था, एंटी बैक्टीरियल, एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज़ होती हैं, इम्यूनिटी के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, सोर थ्रोट के लिए बहुत अच्छा है। तो जब ये आप टर्मरिक जिंजर टी बनाएं उसके बाद फाइनली आपने इसमें 2 स्पून्स हनी यूज़ करना है। I use Jhandu Pure Honey as I trust this is the purest honey around the market. आजकल शुगर सिरप एडल्ट्रेशन इतनी ज़्यादा कॉमन है मार्केट में, जिसके बारे में मैंने आपको अपने पिछले वीडियो में भी बताया था। इसके चलते बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है किसी भी ब्रांड को ट्रस्ट करना। लेकिन जब हम बात करते हैं झंडू प्योर हनी के बारे में तो वो अपना हर एक बैच जर्मन लैब में टेस्ट कराते हैं और ये सब टेस्ट रिजल्ट आपको उनके वेबसाइट पे मिल जाते हैं। आप भी इंक्वायर कर सकते हो उनके वेबसाइट पर जाकर। थैंक यू सो मच फॉर शेयरिंग योर टाइम विद मी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है और अगर आप चाहते हैं कि ऐसी ही डाइट नॉलेज बेस्ड वीडियो मैं आपके पास लेकर आती रहूं, नॉलेज की बातें करते रहें, हम लोग अवेयरनेस स्प्रेड करें कि क्या सही है, क्या गलत है, किस में एडल्ट्रेशन है, क्योंकि आपका ये राइट है, जागो ग्राहक जागो। सो अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं और डेफिनेटली मैं आपको ये चीज़ रिक्वेस्ट करूँगी कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। बेल एक आइकन होता है उसको आप प्रेस करिए ताकि जैसे ही कोई मेरी वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर आएगी तो सबसे पहले आप उसको देख पाएँ। तो एक अवेयरनेस को स्प्रेड करना भी एक नोबल कॉज होता है। तो चलिए हम मिलकर करते हैं। थैंक यू सो मच, बाय बाय।